राम राम जी, सारा ने स्वागत आपका मेरी एक और नई वीडियो में। मैं सुबह सुबह आ चुका हूँ भाई अपनी दुकान पर। भाई सुबह सुबह राम जी ने कर दिया भाई मौसम खराब ही हो, देख लो भाई आज का मौसम। और भाई साथ में आ चुकी है अपनी सीमेंट की गाड़ी, और भाई साथ में आ चुके भाई सीमेंट तारने वाले भाई। फिर भाई अपने सारे भाई लागे थे भाई सीमेंट तारने की तैयारी में। करके दिखाऊंगा। फिर भाई अपने सीमेंट वाला भाई है ना भाई, सारे सीमेंट तार दी। तो भाई राम जी ने कर दी थी भाई बहुत ही जोरदार बारिश। भाई अपना विनोद भाई लगा देता सारी बाइक घोड़ों को अंदर। इसी के साथ भाई वीडियो करती है पे खत्म। मिलते कल नई वीडियो में। राम राम सारे भाइयों को, जय हिंद।